Hello everyone, welcome to the session today. So today we have a very, very special guest with us. We have Mr. Lalit Gulati, who is All India Rank 2 in June 2019 UGC NET exam. So today he is going to share with you all his preparation strategy, kya tips and tricks इन्होंने follow किए हैं, किस तरीके से इन्होंने तैयारी करी है, जिसकी वजह से ये All India Rank 2 achieve कर पाए. So I welcome you, Mr. Lalit. Say hi to your viewers. Hi to all viewers. Okay, so first of all, I would like to know that how does it feel to secure an All India Rank 2 and what has been your score in paper 1 as well as paper 2? Please hame bataiye, Lalit. Yeah, sure, sir. So first, it feels really good ki agar aapne kisi cheez ko paane ke liye itni mehnat kari ho, because mind mein clear tha ek target ki karna hi karna hai. Aur na ki sirf clear karna aur itne achhe score se karna. Like ek hota hai ki kisi ka sirf clear hua net JRF exam, lekin jab All India Rank 2 aaye dekha कि इतने ज्यादा स्टूडेंट्स में से आप टॉप टू में आ रहे हो, तो एक अच्छी फीलिंग होती है क्योंकि आपने कुछ एक्चुअल में अचीव करा है. तो वहां से आपका जो विजन है, लगता है कि आप सही ट्रैक पे हो, राइट. एंड अगर मैं पेपर वन की अपनी बात करूँ, तो वहां पे जो मेरा स्कोर था, दैट इज 72. तो पेपर वन में नॉर्मल जो स्कोर ये आया, एंड पेपर टू में जो कॉमर्स जो मेरा मेन था, जो मैं पढ़ता आ रहा था इतने सालों से, दैट इज वेरी समथिंग वेरी स्ट्रॉन्ग. तो वहां पे मैंने 80 मार्क्स जो ओवरऑल, जो 80 मार्क्स मीन्स 80 क्वेश्चंस करेक्ट करे, तो 160 मार्क्स. तो वो चीजें मेरा 160 वहां पे स्कोर था, एंड 70 क्वेश्चंस वहां पे ठीक थे, तो जो भी उनका जो होता है, तो ओवरऑल 77 समथिंग आया था मेरा परसेंटेज, एंड उसके साथ पेपर 1 एंड पेपर 2 क्लियर. I think, Lalit, I would like to just congratulate you because the score in both paper 1 and 2 is amazing. And I think aapki marks dekh ke ye pata chalta hai ki aapne kitna hard work kiya hai in your graduation, in your post-graduation, and finally net. So from the point of view of all our viewers and from the point of view of all the channel, I would like to congratulate you once again for this amazing achievement. Thank you so much, sir. Now my first question to you is, please tell something about your educational qualification. आपने कौन-कौन से courses pursue किए हैं graduation and post graduation में before qualifying this prestigious exam of UGC NET? Okay, so basically मैंने जो अपनी graduation करी है BCom honors में, that is from Rajdhani College, again that is from Delhi University, and right now MCom मैं कर रहा हूँ from Delhi School of Economics. Last year ये अब nominees exam हो जाएंगे and then post graduation भी complete हो जाएगी. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, देयर इज समथिंग जो इसके बारे में काफी मैं पैशनेट हूँ, दैट इज न्यूट्रिशन, फिटनेस. सो मैंने अपनी न्यूट्रिशन सर्टिफिकेशन भी करी है. राइट नाउ आई एम अ प्रोफेशनल न्यूट्रिशनिस्ट, सो उसके रिलेटेड भी जो है, लाइक मेरा खुद का यूट्यूब चैनल भी है, जहाँ पे मैं जो वीडियोज है डालता रहता हूँ, लोगों को एजुकेट अवेयर करता रहता हूँ न्यूट्रिशन से रिलेटेड. तो ये अभी तक बैकग्राउंड रहा है कुछ एजुकेशनल का, लाइक मिक्स है, यहाँ पे न्यूट्रिशन भी है, टीचिंग भी है, और जो पढ़ भी रहा हूँ. तो कभी कभार लोग कहते भी है कि इतना कुछ मतलब कर रहे हो, लेकिन दिस इज समथिंग जो मेरे अंदर से आता है, मुझे करना है, आई एम वेरी पैशनेट अबाउट, कोई मुझे बोल नहीं रहा, तो वो चीजें अभी मैं करता हूँ. So Lalit, that's amazing. First of all, your graduation has been from Delhi University. That in itself is a very big achievement. And then you are pursuing your post graduation from Delhi School of Economics, which is one of the best colleges in pure Asia. Mein. So I would like to say that your academic background has been very good, and I'm sure that usne bahut acha contribution diya hoga aapko net exam clear karne mein and ye rank achieve karne mein. And the best thing that I like about you is that you are passionate about your things. Aap साथ में अगर आप न्यूट्रिशन की तरफ, फिटनेस की तरफ पैशनेट हैं, सो यू आर ऑल की वर्किंग टुवर्ड्स देम, दैट्स वंडरफुल. सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज दैट, व्हेन डिड यू रियलाइज दैट यू शुड एक्चुअली गिव योर नेट एग्जाम एंड यू वांट टू गेट इनटू दिस टीचिंग प्रोफेशन, उसके बारे में प्लीज हमें कुछ बताइए. ओके, सो ये स्टार्ट हुआ लाइक जब मैं फर्स्ट ईयर अपनी ग्रेजुएशन कर रहा था, तो एक होता है कि कॉलेज अगर जा रहे हैं अपने एक्सपेंसेस के लिए, पॉकेट मनी के लिए, बेसिकली टीचिंग स्टार्ट करते हैं, राइट. नॉर्मली काफी स्टूडेंट्स यही करते हैं कि अगर टीचिंग एक प्रोफेशन होता है, उससे करते हैं जस्ट पार्ट टाइम. तो जब फर्स्ट ईयर में मैंने टीचिंग स्टार्ट करी, तो वहां से जब बच्चों का इतना अच्छा रिस्पॉन्स आया, और मैंने देखा मुझे बड़ा अच्छा मजा आ रहा है बच्चों के साथ इंटरेक्ट करके, डेली कुछ सिखा रहा हूँ उन्हें नया, और नया सीख भी रहा हूँ बच्चों से, लाइक डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट्स को पढ़ाया. तो फर्स्ट ईयर ऐसे चलता रहा नॉर्मल, सेकंड ईयर में अब एक लेवल पे पहुंचा कि काफी ज्यादा बच्चों को पढ़ाने लगा. देन थर्ड ईयर में रियलाइज करा कि कॉर्पोरेट इज समथिंग नॉट फॉर मी, मैं टीचिंग में मुझे मजा आ रहा है, नया सीख रहा हूँ, और मेरा एकेडमिक्स भी स्ट्रांग है, नहीं है कि मुझे पढ़ने में मजा नहीं आ रहा, मैं इंजॉय करता हूँ पढ़ने में. तो वो चीज मेरे को शेयर करने में बड़ा मजा आता है, ये नहीं कि मैंने पढ़ लिया और अगर मैं शेयर नहीं कर पा रहा, तो वो चीज लगती है कि क्या फायदा इतनी, मतलब नॉलेज अगर गेन कर रही हूँ शेयर ना कर पाऊँ. तो मुझे समझ आया एक ही चीज है जो ये कर पाएगी हेल्प मुझे अपनी नॉलेज को शेयर करने में, दैट इज टीचिंग. ना कि तुम इंटरेक्ट कर पाओगे स्टूडेंट से, तुम डे टू डे बेसिस पे स्टूडेंट से काफी लर्न कर सकते हो, डेली जो भी चेंजेस हो रहे हैं. क्योंकि हम अगर मान लो, अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँ,
स्टूडेंट्स के अगर प्रेजेंट में उस टाइम में जो स्टूडेंट्स होंगे उनके साथ टच में रहूंगा तो प्रेजेंट में पता चला होगा कि क्या क्या चल रहा है बेसिकली, तो लर्निंग काफी इससे ग्रोथ और लर्निंग काफी है टीचिंग में, तो वो मेरे को काफी एक्साइट करती है। तो वही चीज है कि काफी ऑब्स्टिकल्स आए, काफी लोगों ने मना भी करा कि टीचिंग करेगा क्या कॉर्पोरेट जॉब, इवन 5 ऑफर लेटर्स मेरे हाथ में थे उस टाइम, प्लेसमेंट हो चुकी थी, सब कुछ हो चुका था, सब कह रहे थे कि तुम जॉब कर लो क्या, मतलब टीचिंग में स्कोप नहीं है। मैंने कहा अगर मुझे पैशनेट हूं मैं चाहता हूं करना, मैं कर लूंगा, क्योंकि ये चीज थी कि हर चीज में ऑब्स्टेकल्स तो आते हैं लेकिन तुम्हारा पर्पस और विजन क्लियर हो सो तुम कर ही लेते हो वो चीज। तो अभी मैं उसी स्टेप पे हूँ आगे करने के। So Lalit, I think that's very good. I just could recall a very wonderful quote. If you love your job, then you will never have to do a work in your life. Kabhi bhi aapko kaam karne ki zarurat nahi padegi. If you love your work, if you are passionate about it. So I'm very happy to see that you are passionate about teaching, and then of course you are in the right track. So my next question to you is that what has been your preparation strategy? What are the kind of study materials and books that you have used specifically for paper 1 and paper 2 commerce? So please specifically dono ke bare mein hame bataiye. Okay, so preparation strategy mein main pehle ye baat karunga ki pehle foundation strong thi ki graduation mein maine book se padha tha acche se, mcom mein bhi main first year ke baad maine exam diya to book se padhta tha, kabhi ye nahi ki just pass hone ke liye padhna hai. ठीक है, 70-75% एवरेज स्कोर करा, लेकिन बुक से क्या पता कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो चुकी थी, क्योंकि टीचिंग करनी थी पता था कि ऊपर ऊपर से पढ़ के काम नहीं चलने वाला, तो फाउंडेशन वहां पे सेट हो चुकी थी। सो मेरे को इतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आई जब मैंने स्टार्ट करी अपनी प्रिपरेशन। मैंने अपने फर्स्ट ईयर एमकॉम के एग्जाम्स दिए तो वो जो टाइम फ्रेमवर्क होता है 25 डेज, उसमें मैंने क्या एक रिविजन टाइप करना था, एक देखना था पैटर्न क्या है, पेपर वर्क कैसे आ रहा है, वो चीज करनी थी। तो फाउंडेशन को पकड़ा मैंने, जो भी मेरे मटेरियल था ग्रेजुएशन का और जो एमकॉम जो कर रहा हूँ उसके साथ मैंने वो 21 डेज और 25 डेज थे जो गैप मिला एमकॉम के एग्जाम देने के बाद, उसमें मैंने स्टार्ट करी अपनी पूरी प्लानिंग। और अगर मैं स्ट्रैटेजी की बात करूँ तो सबसे पहले इसमें चीज जो मैं हर किसी को कहता हूँ कि अपना वाई फाइंड करो, कि अगर तुम स्ट्रैटेजी बना रहे हो कि तुम्हें एक एग्जाम देना है तो वाई डू यू वॉन्ट टू गिव दैट एग्जाम, उसके पीछे रीजन क्या है। मेरा पर्पस क्लियर था, मेरा वाई क्लियर था, टीचिंग करनी है, क्यों करनी है, आई एम पैशनेट अबाउट इट, आई एंजॉय दैट, और मैंने करके देखी है, एक्सपीरियंस भी करी है। काफी लोग होते हैं उन्होंने एक्सपीरियंस नहीं करी होती या कुछ भी होता है, जस्ट बच साथ में फ्रेंड्स कर रहे तो चलो कर लेते हैं, चलो तुम वो भी रीजन कर रहे हो, लेकिन दैट शुड बी क्लियर इन योर हेड, तो एक क्लैरिटी आती है। देन अपनी स्ट्रैटेजी की बात करूं, पेपर 1 एंड पेपर 2 तुम कॉन्टेंट्स देखो, तुम देखो मेरी क्या स्ट्रेंथ है यहाँ पे, राइट? वो स्ट्रेंथ को जब तुम एनालाइज कर लोगे, अगर मैं पहले पेपर 1 की बात करूँ, पेपर 1 अगर आप कॉमर्स या मैनेजमेंट कोई भी बैकग्राउंड से हो तो पेपर 1 सबके लिए न्यू है और कॉमन है, तो वहां देखना है किसी का मैथ बचपन से स्ट्रॉन्ग होता है, जैसे मेरा मैथ्स हो गया क्वांट लॉजिकल, ये स्ट्रॉन्ग था, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं आई, हार्डली मैंने इतना कुछ इसमें करा भी होगा, मुझे पता था ऑन द स्पॉट हो जाएगा। लेकिन तुम्हें वहीं पे अपनी स्ट्रेंथ देखनी है कि अच्छा ये मेरी स्ट्रेंथ है एंड ये मेरी वीकनेस है, तो दो ऑप्शन है, स्ट्रेंथ को और स्ट्रेंथन करते रहो, लाइक अगर आपके 10 में से 7 से 8 टॉपिक पता है कि मैं ये कर सकता हूँ अच्छे से, उनको इतने अच्छे से कर लो, वहां से अगर 100% में से जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं आप 80% ठीक ही करो, तो ऐसी एक स्ट्रैटेजी बनाओ। सेम विद पेपर 2, कि अगर कॉमर्स का आप एग्जाम दे रहे हो जो कि मैंने क्लियर करा था, तो मुझे पता था कि कुछ चीजें मतलब मेरी वीक है तो उनके पीछे मैं पढ़ा नहीं, उसमें लास्ट में देखूंगा, लेकिन जो 80% क्वेश्चन था उसके पीछे इतना अच्छे से उसमें मेहनत करी, पता था 80 में से 75 क्वेश्चन तो ठीक करने ही करने थे। तो ये बेसिकली स्ट्रैटेजी थी पेपर 1 एंड पेपर 2 की, लिख लूं इसके साथ। एक और चीज जो मैं यहाँ क्लियर करूंगा, थोड़ा लंबी स्ट्रैटेजी बनाई थी तभी एग्जीक्यूट हो पाया, कि मैंने क्या करा था, पेपर 1 पेपर 2 दो पेज पे लिख लिए, अच्छा ये टॉपिक्स है, ये स्ट्रेंथ है, इतने इतने दिन में मैं कर सकता हूँ डिपेंडिंग ऑन माय स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस। तो जब तुम पेपर में लिख लेते हो ना, एक सेंस ऑफ क्लैरिटी आती है, एक होता है माइंड में कि आज मैं ये करूंगा, कल मैं ये करूंगा, परसों ये, तो वो चीज ना वेग रहती है। तो जब तुम्हें उस चीज को क्लैरिटी अचीव करनी है तो पेपर में लिख लो एंड देन उसके अकॉर्डिंग करो, राइट? तो वो जब स्ट्रैटेजी ऐसे तुम बनाओगे तो एग्जीक्यूशन उसका काफी अच्छे से कर पाओगे, बिकॉज नो वन प्लानिंग करता है फेल होने के लिए, एग्जीक्यूशन होते हैं जहाँ पे काफी लोग फेल हो जाते हैं, तो एग्जीक्यूशन तभी अच्छी होगी जब हम पेपर में अच्छे से लिख लेंगे एंड देन उसके अकॉर्डिंग वर्क करेंगे। I think Lalit, it's amazing because the same thing I have been telling to all my students who are connected to our channel. उन्हें पता भी है कि मैंने उनसे हमेशा यही कहा है कि एक list बना लीजिए कि कौन से आपके strong areas हैं, कौन से आपके weak areas हैं, and always try to cover your strong areas first. Because अगर हम paper 1 की बात करें तो कुछ ऐसे topic होंगे जैसे ICT people environment हो गए, जिसमें से randomly कुछ भी पूछ लिया जाता है, बहुत ही voluminous syllabus है. And it's not possible to cover each and everything. So focus ये होना चाहिए कि जो other 7-8 topics हैं, जो
स्टेटिक हैं जिसके अंदर कंसेप्चुअल क्लैरिटी से क्वेश्चन किए जा सकते हैं, ज्यादा फोकस उस पर रहे. सो आई एम श्योर कि आपने सेम स्ट्रैटेजी सिमिलर स्ट्रैटेजी यूज करी है एंड दैट हैज हेल्प्ड यू इन अचीविंग दिस रिमार्केबल अचीवमेंट ऑफ ऑल इंडिया रैंक. So now my next question to you is that what are the kind of study materials, what are the kind of books that you have used in the preparation of paper 1 and paper 2? Okay, so regarding books, basically जैसे मैंने आपको बताया है foundation strong करनी जरूरी है, उसके लिए graduation की book होगी, आपकी post graduation की book जो already topics आ रहे हैं. तो मेरा ये नहीं था कि आपकी कोई पर्टिकुलर बुक पकड़ ली और उसमें से कर लिया. टॉपिक्स देखे, सिलेबस ओपन करा, ये टॉपिक्स देखे कि कहाँ से इसका मटीरियल अच्छा मिल सकता है, क्योंकि आजकल गूगल का एक्सेस है मोस्ट ऑफ पीपल के पास, तो सीधा सर्च करके देख सकता है. एंड इसके साथ अगर मैं पेपर वन की बात करूं तो जो एक केवीएस मदान बुक थी उसका मैंने साथ में मतलब उसमें से प्रिपरेशन करी थी. उसमें कुछ टॉपिक्स थे कि एक पता चल गया कि बेसिक क्या है, क्या क्या उसमें अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा था. क्वेश्चंस उसमें काफी अच्छे थे लास्ट में, तो वो क्वेश्चंस को साथ में प्रैक्टिस करा. एंड पेपर टू के लिए जनरली ग्रेजुएशन की एंड पोस्ट ग्रेजुएशन की बुक्स थी और इंटरनेट जिसने हेल्प करा. एंड देन फॉर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए एक बुक थी ट्रू मैन, जहां से मैं मतलब काफी ज्यादा उसमें क्वेश्चंस दे रखे थे, तो उनको प्रैक्टिस करता रहा तो पता चलता रहा हाँ जो मैं पढ़ रहा हूँ मुझे कितना आ रहा है. देन फिर वहां पे जो लूप होल से उनको कवर करने की जो कोशिश करी. I think Lalit, I would like to highlight this to all our viewers that what you need to understand ki Lalit ke case mein difference kya tha ki unki graduation and post graduation bahut acche colleges se hai and at the very same time jo unki foundation hai, jo unki conceptual clarity hai with respect to unka commerce background, that is very very strong. So that is why unhe zyada main core books ko suggest refer karne ki zarurat nahi padi hai and he has given the last टाइम पीरियड इन प्रैक्टिसिंग. बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करी है इन्होंने अलग अलग बुक से. यहाँ मैं आपको ये एक और चीज बताना चाहूंगा व्यूअर्स को कि जो हमारी पेपर वन की बुक है, जब आप मार्केट में रेफर करेंगे तो बहुत सारी बुक्स अवेलेबल हैं. एक बार आपने सिलेबस कवर कर लिया प्रैक्टिस करने के लिए, बट देर आर नो सच बुक्स जहां पे क्वेश्चंस के साथ साथ आंसर्स के साथ साथ एक्सप्लेनेशंस भी गिवन है. सो वी हैव कम अप विद अ बुक वेयर देर आर मोर देन 1500 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चंस अलोंग विद एक्सप्लेनेशन. तो एक्सप्लेनेशन भी दिए हमने दैट इफ देयर इज अ पर्टिकुलर आंसर व्हाई इज दैट आंसर. तो उस बुक का लिंक जो है वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड किया गया है. अगर इफ यू वॉन्ट यू कैन परचेज द सेम बाई गोइंग टू द अमेजन वेबसाइट. So this is what I wanted to tell you. So once you have completed your course, practice is very important. जैसे कि ललित ने भी कहा कि paper one के लिए उन्होंने KVS मदान use करी है practice करने के लिए. Similarly आप paper two के लिए भी other books use कर सकते हैं. So Lalit, I think you are very good in your preparation कि सबसे पहले topic cover कर लिए and then you move to the practice. Lalit, now every student faces some or the other problem. कोई ना कोई problem आती रहती है students की. तो what has been the challenges that you have faced in your preparations and आपने उन्हें कैसे tackle किया? So मेरे दो challenges थे basically. Like हर किसी की जैसे अगर weakness होती है exam में, अगर paper one and paper two में बात करूँ, तो कुछ paper two में ऐसे topics थे जो मुझे नहीं अच्छे लगते थे, पढ़ने से interest नहीं था. तो उनको cover करना एक बड़ा challenge था. Even मैं जो seniors हो गए या जो already preparation कर रहे हैं उनसे पूछता था कि तुम कैसे कर रहे हो, लेकिन उनका जो तरीका था लाइक सबका अलग होता है राइट. तो मैंने क्या करा कि मैंने उन टॉपिक्स को थोड़े टाइम के लिए होल्ड पे रखा. मैंने 80% जैसे कि मैंने कहा उस पर फोकस करा, देन उन टॉपिक्स पे लास्ट पे गया. तो एग्जाम्स के रिगार्डिंग इतनी ज्यादा डिफिकल्टी नहीं आई. डिफिकल्टी आई टाइम मैनेजमेंट में कि टाइम मेरा जैसे क्लासेस बच्चों को पढ़ा रहा था एंड ऑल्सो न्यूट्रिशनिस्ट और कुछ जो क्लाइंट्स का हो गया वीडियोज यूट्यूब पे अपने लिए बनानी, तो टाइम बड़ा थोड़ा एक थी कि उसको मैनेज करना बड़ा डिफिकल्ट था. तो आई चूज कि रात को 12 बजे लाइक मैं बैठता था पढ़ने. तो नॉर्मली घर वाले कहते थे कि हमारे अब सोने का टाइम हो रहा है तू अब बैठेगा. तो मैं क्या ये था कि डिस्ट्रेक्शन को अवॉइड करना था उस टाइम पे. तो हर्डल्स की अगर बात करूँ एज सच नहीं थे क्योंकि फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग थे एग्जाम से रिलेटेड. बस यही था कि करना है. थोड़ा डीमोटिवेशन जब हुई तब पता चला कि अभी दिन कम रह गए हैं कैसे करना है. लग क्योंकि सब बच्चे 3 महीने 4 महीने से प्रिपरेशन कर रहे थे तो उस टाइम पे लगा कि होगा या नहीं होगा. फिर लेकिन वो बीच बीच में आया, लेकिन उसको ओवरकम इसी से करा कि मेरे पास हाथ में ये बुक है, ये मटेरियल है, पढ़ूंगा तो हो जाएगा. तो उस डिस्ट्रेक्शन को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया. तो ऑब्स्टेकल जरूर आए, टाइमिंग के बड़े इश्यूज थे कि रात को 12 बजे पूरा दिन वर्क करके देन पढ़ने बैठना. लेकिन पता था कि नहीं ये 15 दिन 20 दिन की अच्छी रिवीजन अगर कर ली तो क्लियर हो जाएगा. वो फाउंडेशन जो सेट करी है उसको वेस्ट नहीं जाने देना. तो उन ऑब्स्टेकल्स को ऐसे ओवरकम करा कि थोड़ा पॉजिटिव लाइक काफी पॉजिटिव माइंडसेट से वर्क करता हूँ. पॉजिटिव जैसे सुनना एंड देन एक आता है ना कि करना है, लक्ष्य जो था वो क्लियर रखना है. तो उसने हेल्प करा काफी ऑब्स्टेकल्स को कम करने में.
तो आई थिंक ललित इज गिविंग यू अ वेरी स्ट्रॉन्ग टिप, जो मुझे भी लगती है कि काफी सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो अभी पोस्ट ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे होंगे, बहुत सारे ऐसे होंगे जो जॉब्स में भी होंगे. तो आई थिंक टाइम मैनेजमेंट एक मेजर चैलेंज आता है जो ललित को भी आया, बिकॉज ही वॉज इन्वॉल्व इन टू हिज पैशन एंड ऑफ टीचिंग ऑल्सो एंड न्यूट्रिशनिस्ट भी एंड क्लासेस भी अपनी अटेंड कर रहे थे. ही इज स्टिल परस्यूइंग हिज पोस्ट ग्रेजुएशन एमकॉम फ्रॉम दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स. सो आई थिंक कि अगर आपका विजन क्लियर है, यू आर पैशनेट अबाउट थिंग्स, तो रास्ते अपने आप आसान होते जाते हैं, आप अपने आप मेहनत करने लगते हैं, बिकॉज you can see that vision, you can see that goal. So I think that was wonderful, Lalit. One thing that I would add is, yes, please. Yeah. Regarding time management, क्योंकि काफी लोग कहते हैं कि time management is an issue. तो the thing is कि हम क्या करते हैं कि लिखते नहीं है तो हमें पता नहीं चलता बीच बीच में कहाँ टाइम चला गया. सो एक टेक्निक है जो मैं शेयर करूंगा आपके जो इतने यहाँ व्यूअर्स देख रहे हैं कि आप अपने पूरे डे को कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर लो. अगर आप देखो 24 आवर्स आपके पास 8 घंटे सो, क्योंकि मैं खुद फिटनेस में हूं इतना तो मैं स्लीप को कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, दैट इज द नंबर वन थिंग. तभी आपका फोकस और जो है एफिशिएंसी इंक्रीज होगी. तो 8 घंटे सोने के बाद 16 घंटे अगर आपके पास है तो उसको कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर लो कि इस टाइम पे मैं ये करूंगा, इस टाइम पे वो करूंगा. तो ये चीज समथिंग जो मैंने इलॉन मस्क से सीखी है कि उसके 5 मिनट का भी उसे हिसाब होता है वो क्या कर रहा है नेक्स्ट में, राइट. तो मैं भी ऐसे एक एक डेढ़ घंटे की विंडो बना लेता था कि इस टाइम पे ये करना है और 100% फोकस, इस टाइम पे कुछ भी हो जाए नहीं हटना. तो जब ऐसे कर लेते हो तो चीजें आसान हो जाती है, टाइम आसानी से मैनेज हो जाता है. जो बीच बीच में जो छोटे छोटे टाइम कट होते हैं आपको पता नहीं चलता कब मोबाइल ओपन करा, एक घंटा निकल गया, तो जब वो सामने होगा अच्छा ये मेरा है टाइम टेबल, तो वो चीजें आपको समझ आ जाएगी. तो ऑलवेज डिवाइड योर 24 आवर्स अ डे इनटू डिफरेंट कंपार्टमेंट्स एंड देन स्टार्ट वर्किंग. I think that's a very important tip कि अगर आप daily basis पे अपना plan बना लेते हैं, you have divided your work, या basically आपने अपने आप को targets दे दिए कि मुझे आज दिन भर में 24 hours के अंदर इस target को achieve करना है and you try to stick to it, then it gives you a lot of motivation भी and आप धीरे धीरे habitual हो जाते हैं कि आप वो targets achieve कर पाए. So viewers, this is a very strong tip coming from one of the best achievers of UGC NET, so you should definitely follow. Now my next question to you is that how useful has been the past year question as well as mock test, and आपने कितने mock test लगाए थे. Why I'm asking this, because from the year 2017 the pattern has been changing. उसके पहले past year's questions repeat होते थे, अब वो repeat नहीं हो रहे हैं. So what has been your experience on the past years as well as mock test? सो रिगार्डिंग पास्ट ईयर, मैंने फर्स्ट क्या करा था कि पास्ट ईयर प्रिपरेशन स्टार्ट करने से भी पहले, कि कोई भी बुक उठाने से पहले पास्ट ईयर्स को उठाया, जितने भी जो लास्ट 2-3 ईयर्स के थे, क्योंकि थोड़ा पैटर्न चेंज हुआ था. तो लास्ट के 2-3 साल देखे कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, राइट. क्योंकि जब हम एंट्रेंस के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वहां पे आपको सॉल्व नहीं करना क्वेश्चन, उसका सॉल्व करने का कॉन्सेप्ट जरूर क्लियर होना चाहिए कि कैसे आप वो 10 मिनट में सॉल्व कर रहे हो लेकिन 1 मिनट में आंसर निकाल सकते. तो उस टाइप के कैसे क्वेश्चंस उसी से आ रहे हैं, बिना कॉन्सेप्ट के नहीं कर पाओगे. आपको 10 मिनट का भी आना चाहिए तभी वो आप 1 मिनट में कर पाओगे. तो वो चीज थी, मैंने देखा अच्छा इस टाइप के यहाँ क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो टीचिंग माइंडसेट है क्योंकि खुद पढ़ा रहा हूँ, तो एक्सपेक्टेशन थी कि ये क्वेश्चंस आएंगे. तो यही होता है कि जब भी एंट्रेंस एग्जाम होता है तो 80% ऑफ द क्वेश्चंस वो ही आए जो मैंने एक्सपेक्ट करा था. तो ये चीज पास पेपर से देखो कि तुम्हारी स्ट्रेंथ क्या है, तुम्हें ये पता चल जाता है तुम कितना पानी में हो. कि अगर तुमने उठाया तुम्हें समझ आ रहा है, अच्छा मुझे एक होता है ना कि हमें लगता है कि हम ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि मुझे तो आता है, लेकिन पास्ट ईयर तुम्हें एक रियलाइजेशन देते हैं अच्छा मुझे इन टॉपिक्स पे वर्क करने की जरूरत है. तो पास्ट ईयर्स को एज अ दैट यूज करो अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के लिए, देन अपना रिग्रेसली जो है स्ट्रेटेजी बना के जो डिस्कस करा पढ़ना स्टार्ट करो. जब एक बार पढ़ लिया एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लिए, देन मॉक पेपर पे आओ. क्योंकि ये दो स्टेप के बिना तुम मॉक पेपर पे आ जाओगे, बीच बीच में मॉक पेपर करते रहोगे, मोटिवेशन डाउन होगा, क्वेश्चंस नहीं होंगे. तो ओवरऑल सिलेबस कंप्लीट कर लो, फिर मॉक पेपर अपना जो भी टाइमिंग्स के अकॉर्डिंग भी करो, लेकिन टाइमिंग इतना इशू नहीं होगा अगर तुम्हें पेपर अच्छे से आता है, ठीक है. देन एटलीस्ट 3-4 मॉक पेपर जो मैंने ट्राई करे थे कि देखने के लिए मैं किस लेवल पे स्टैंड कर रहा हूँ, फिर जो क्वेश्चंस है कभी ऐसा मैं लगता है कहीं नहीं पढ़े होते वो मॉक पेपर में आए होते हैं, देन उन टॉपिक से देखा कि अच्छा ये कहाँ से छुप के जैसे कहते हैं क्वेश्चन आया, तो वहां से फिर गूगल सर्च करा अच्छा ये चीज है. तो बेसिकली अपनी तरफ से फुल प्रूफ प्लान बना लिया कि अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छूट, फिर जो होगा देखा जाएगा. लेकिन अपना सेटिस्फेक्शन थी कि मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ, रिजल्ट मेरे हाथ में नहीं है, मैंने अपना पूरा लाइक पढ़ भी लिया, प्रिपरेशन भी कर ली, इवन मॉक पेपर भी कर लिए, अपनी प्लानिंग अच्छे से करी है, फिर जो रिजल्ट आना है वो तो आना है. तो ऐसे आप पास्ट ईयर्स को अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस के लिए जज कर सकते हो. एंड देन मॉक पेपर सबसे लास्ट में जो 5-1 वीक अगर मैं कहूँ या 2 वीक्स पहले जो मॉक पेपर करके देखो, ताकि आपको वर्क मिल जाए उन एरियाज पे भी इम्प्रूव करने का. तो ऐसे आप अच्छे से प्लानिंग करोगे तो काफी इजीली हो जाएगा आपके लिए ये तैयारी करना.
आई थिंक आई टोटली अग्री विथ वॉट मिस्टर ललित इज टेलिंग यू, बिकॉज पास्ट ईयर से आपको ये आइडिया मिल जाता है कि किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं जनरली जब स्टूडेंट से बात करता हूँ तो मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स 2005, 2010, 2009 के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन अब आते ही नहीं है। तो अगर आप अलग ही लेवल के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो, अलग पैटर्न पे प्रैक्टिस कर रहे हो, तो कभी आपकी एग्जाम लेवल की तैयारी नहीं हो पाएगी। तो ये तो हो गई पास्ट ईयर्स की बात। दूसरी, आपने ये भी बहुत सही कहा ललित, की बच्चों की क्या टेंडेंसी रहती है कि वो बीच बीच में कोर्स बिना कंप्लीट किए हुए दे गो एंड रन टूवर्ड्स मॉक टेस्ट, की हम जल्दी से मॉक टेस्ट लगा लेते हैं। वो आपको ज्यादा बेनिफिट नहीं देने वाला, बिकॉज मॉक टेस्ट बनाए गए होते हैं आपको एक रियल लाइफ सिनेरियो देने के, कि आप 3 घंटे बैठ के प्रैक्टिस कर सकें, बिकॉज दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वहां एग्जाम में आपको 3 घंटे लगातार एक कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठना पड़ता है एंड ऑनलाइन डिसिप्लिन से एग्जाम देना पड़ता है। सो मेरा भी सजेशन यही रहेगा कि जब आपने पूरा सिलेबस अपना कंप्लीट कर लिया है, देन यू गो फॉर प्रैक्टिसिंग मॉक टेस्ट। आप 5-10 मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, उसी सेम सिनेरियो में 3 घंटे बैठ के प्रैक्टिस करिए। वहां से आपको रियल लाइफ एक्सपोजर मिल जाएगा कि क्या आप चैलेंजेस फेस कर पा रहे हैं, क्या आप बैठ भी पा रहे हैं कि नहीं। बिकॉज कई लोगों की टेंडेंसी होती है कि वो 1 घंटे के बाद कॉन्सेंट्रेशन लूज कर देते हैं, तो हो सकता है कि 3 घंटे लगातार एग्जाम बैठने में आपका कॉन्सेंट्रेशन ही ना बने। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको उस चीज की प्रैक्टिस भी हो। एंड रिगार्डिंग द पास्ट ईयर्स पेपर्स आल्सो, वी हैव आल्सो कम अप विद द पास्ट ईयर्स बुक बोथ फॉर पेपर 1 एज वेल एज पेपर 2 कॉमर्स एंड मैनेजमेंट। उसका भी जो लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है व्यूअर्स को, सो इफ यू वांट यू कैन गो एंड ऑर्डर द सेम। नाउ आई एम मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन ललित, दैट व्हाट आर योर फ्यूचर प्लान्स, वेदर यू वांट टू गेट इनटू टीचिंग और यू वांट टू परस्यू योर पीएचडी, क्या करने वाले हैं आप, इसके बारे में भी बताइए हमारे व्यूअर्स को। सर फ्यूचर प्लान्स अभी बिल्कुल क्लियर है, सिंस कि जब से अगर एमकॉम में आने का एक पर्पस ही यही था कि एक टीचिंग में नेक्स्ट लेवल पे जाना है, जो कि कॉलेज टीचिंग है, लेक्चरर बनना है। तो ये पर्पस अब क्लियर है, तो अब पहले टीचिंग करनी है, क्योंकि अभी टीचिंग करता भी आ रहा हूँ लाइक बच्चों के साथ, जैसे इंस्टीट्यूट एंड ऑल ऑपरेशन पढ़ा रहा हूँ। तो कॉलेज टीचिंग स्टार्ट करनी है फर्स्ट, जैसे अभी एमकॉम के एग्जाम्स ओवर होंगे, तो एक एक्सपोजर लेना है कि टीचिंग में अच्छा कहाँ पे मैं स्टैंड कर रहा हूँ एक्चुअल में, जो कॉलेज टीचिंग है कैसे प्रोग्रेस कर रहा हूँ। सिंस न्यूट्रिशन का भी साथ में मेरा चल रहा है जो नॉर्मल है प्रोफेशन है, तो देखना है कि 1 साल या 1.5 साल बाद कहाँ पे मेरा एक लेवल हो रहा है। देन उसके बाद अगर लगता है कि हाँ पीएचडी करनी जरूरी है, कि एक अगर और लेवल अप करना है ग्रोथ के लिए चाहिए, देन आई माइट गो फॉर द पीएचडी। लेकिन एज सच पर्सनली मेरा भी रिसर्च में इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि एक होता है ना कि 3 साल ग्रेजुएशन कर ली, 2 साल एमकॉम भी कर ली, 5 साल तुम पढ़ लिए, एक ब्रेक दो टीचिंग जो तुम्हारा मेन है, क्योंकि मेरा क्लियर है टीचिंग करनी है और टीचिंग अच्छे से करो, देखो क्या ग्रोथ हो रही है वहाँ पे, कैसे प्रोग्रेस है। देन आपका न्यूट्रिशन जो मेरा अलग, अगर तुम साथ में कुछ भी कर रहे हो वो कैसा चल रहा है। एंड देन मुझे लगता है कि पीएचडी मेरा एक बन रहा है, कि अगर मेरे को आगे ग्रोथ के लिए एक हर्डल बन रहा है, मुझे पीएचडी करने की जरूरत है, तो आई माइट गो फॉर द पीएचडी, ताकि किसी भी तरह से जो मेरा पैशन है उसमें कोई कमी ना हो। तो जो भी स्टेप्स है वो कवर करने तभी है कि अगर पीएचडी कंपल्सरी हो जाता है करना, अदरवाइज नो एज सच प्लान कि मैं पीएचडी अभी करूँ। थोड़ा ब्रेक लेके आई माइट थिंक, डिस्कस करूंगा अगेन, मैं हमेशा उन लोगों से फिर बात करूंगा जो ऑलरेडी ये चीजें कर रहे हैं, तो एक डायरेक्शन मिलती है, क्योंकि जिन्होंने कर चुके हैं वही बेटर बता पाएंगे जो ऑलरेडी फील्ड में है। तो उस टाइम पे देखूंगा, अभी 1 साल बाद कह सकता हूँ कि 1 साल टीचिंग करके कि क्या एक्सपीरियंस रहता है, और फिर सर डिसीजन लूंगा रिगार्डिंग पीएचडी। I think Lalit, I must say that you are very clear in terms of your vision. बहुत सारे students से मैं regularly बात करता हूँ, and जो मुझे major challenge लगता है उनसे बात करते time, कि they are not clear with the vision. अगर आपका vision clear है कि आपको teaching पसंद है, you are passionate about teaching, तो it's not important कि आप तुरंत rush कर जाएं MPhil या फिर PhD pursue करने में. I'm sure that you have made your plans कि आप पहले teaching को और explore करना चाहते हैं, then अगर आपको लगता है कि आपका research में interest बन रहा है, then you would like to go to PhD. To all my viewers, I would say, इस तरीके की क्लैरिटी अगर आपको लाइफ में होती है, तभी आप इस तरीके के रिमार्केबल अचीवमेंट्स अचीव कर पाते हैं। बिकॉज अगर आपका विजन ही क्लियर नहीं है, इफ यू डू नॉट हैव अ सेंस ऑफ डायरेक्शन, तो आप कोई भी टारगेट अचीव नहीं कर पाएंगे। एंड ऑल्सो ही हैज राइटली पॉइंटेड आउट कि जब भी आप कभी कंफ्यूजन में, इट्स ऑलवेज बेटर टू टॉक टू योर सीनियर्स, इट्स ऑलवेज बेटर टू टॉक टू योर यंग रिसर्चर्स, बिकॉज उन्हें पता होता है कि किस टाइप की रिसर्च हो रही है, व्हाट आर द चैलेंजेस कमिंग अप, एंड वो आपको बेटर तरीके से गाइड कर पाते हैं। सो ललित इज वेरी क्लियर आई थिंक विद हिज विजन। नाउ दिस ब्रिंग्स मी टू द लास्ट क्वेश्चन फॉर द इंटरव्यू सेशन, इज दैट व्हाट इज योर वन एडवाइस टू ऑल आर व्यूअर्स और ऑल आर यंग पार्टिसिपेंट्स हु आर गोइंग टू अपियर फॉर द अपकमिंग यूजीसी नेट एग्जाम। सो एडवाइस मैं सबको यही दूंगा, जो भी स्टूडेंट्स अभी कर रहे हैं और चाहते हैं सच में क्लियर करना, तो मेक श्योर जो चीज मैं, क्योंकि मैंने पर्सनली देखा है कि मेरे जो भी एग्जाम्स क्लियर हुए हैं वो एक ही रीजन की वजह से हुए हैं, मेरा पर्पस क्लियर था, विजन क्लियर था। तो वो चीज को क्लियर रख के स्टार्ट करो, एंड देन एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ वर्क करो। ये चीज नहीं कि तुम डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, तुम देखो कि अपना सोशल सर्कल ये काफी रोल इंपॉर्टेंट प्ले करता है, लाइक अब तुम्हारा तुम आसपास किस लोगों के साथ सराउंडिंग्स में रह रहे हो,
तो उस चीज को भी देखो, एंड इसके साथ अपनी जब प्रैक्टिस कर रहे हो तो एक पॉजिटिव माइंडसेट से विद प्रैक्टिकल अप्रोच। अब ये भी नहीं कि ओवर कॉन्फिडेंट हो जाना है कि मैं तो कर लूंगा, नहीं पढ़ने की जरूरत, दो घंटे में भी हो जाएगा। लाइक अगर ये वही बात हो गई, कोई टीचिंग, कोई स्विमिंग करने जा रहा है, उसने कभी स्विमिंग नहीं करी, लेकिन ही इज वेरी पॉजिटिव पर्सन, मैं तो कर लूंगा, तो वो डूबेगा, ये ऑब्वियसली थिंक है। लेकिन अगर आप अपनी पूरी प्रैक्टिस के साथ जा रहे हो और फिर पॉजिटिव हो रहे हो, तो आपके चांसेस है, जो प्रोबेबिलिटी है, वो काफी ज्यादा हाई होगी उस टारगेट को अचीव करने में। तो जो डिस्ट्रेक्शन है उनको कम से कम रखो, अपनी हेल्थ पे फोकस करो, क्योंकि पर्सनली मेरे लिए क्या था, न्यूट्रिशनिस्ट और फिटनेस कोच हूँ, तो अपनी हेल्थ को टॉप मोस्ट प्रायोरिटी रखा है, अच्छा फूड खाया, अच्छा स्लीप, अपनी क्वालिटी जो है उस पर फोकस करा। तो ये सारी चीजें मैं डिस्कस करता रहता हूँ कि स्लीप और अपनी जो फूड, आपकी एक्सरसाइज है, कैसे इम्पैक्ट करते इस चीज को। कि अगर एक है कि आप 8 घंटे पढ़ रहे हो, लेकिन उस 8 घंटे में आपका जो आउटपुट है वो 40% आ रहा है, मैं क्या बिलीव करता हूँ, 8 घंटे की जगह तुम 3 घंटे ऐसा पढ़ो, 3 घंटे में तुम 8 घंटे वाले को बीट करो। तो वो चीज तुम्हें रखनी है, तुम्हें क्वांटिटी पे साथ क्वालिटी पे फोकस करना है। और वो कैसे होगा, जब तुम होलिस्टिक वे में सोचोगे, सिर्फ एक पार्ट सेगमेंट को नहीं पकड़ना कि मुझे पढ़ना है तो पढ़ना ही है, सब कुछ छोड़ दिया, अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना है, अपनी ईटिंग हैबिट्स का भी ध्यान रखना है, अपना आगे क्लियर देखना है कि स्ट्रेटेजी कैसे बनानी है। हर दिन जो मैंने आपको बताया कि देखो, प्लान करो, वीकली स्ट्रेटेजाइज करो, अच्छा इस वीक मैंने इतना टारगेट कर लिया, अब मैं आगे इसको कैसे और कर सकता हूँ। जो गलती हुई रिग्रेट मत करो, लेकिन रिग्रेट के ये नहीं कि अब छोड़ दिया, लेकिन उसमें फिर देखो, अच्छा मैंने ये गलती करी है, उसको रिपीट नहीं करना है। गलतियां हर कोई करेगा, मैंने इवन एग्जाम्स खत्म होने के बाद 1 हफ्ता 10 दिन ऐसे निकाले थे कि चलो हो जाएगा, मेरा फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग है, लेकिन जब पढ़ा समझ आया कि पढ़ना पड़ेगा, तो वो चीज क्लियर रखो, अपना हर वीक एनालाइज करो, एटलीस्ट एक टाइम अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग डिसाइड करो, और फिर डेडिकेटेड होके करो। अगर डेडिकेटेड होके करोगे तो एग्जाम हो गया या कोई भी आपका गोल है वो अचीव हो जाएगा। और विजुलाइज करो चीजों को, क्योंकि मैं इस चीज में बड़ा मानता हूँ, मैं विजुलाइज करता हूँ। मैं लाइक जब अपने कर रहा था प्रिपरेशन, तो कि आई एम अ टीचर इन कॉलेज, में पढ़ा रहा हूँ बच्चों को, तो वो माइंड में जब चीजें सोचते हो ना, इमेज क्रिएट करते हो, तो वो आपका और लाइक परफॉर्मेंस इंक्रीज कर देता है। तो इन सब चीजों को जब आप वर्क करोगे विद योर लाइक स्टडी, तो आपकी जो प्रोबेबिलिटी है 100% और 99% हो जाती है, आप क्लियर कर पाओगे। क्योंकि है तो ये एग्जाम ही, और पढ़ना है और देना है, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई लोग नहीं कर रहे, इतने लोगों ने करा है। तो आप भी ये सारी चीजें करोगे तो इजिली बड़े आराम से करोगे, आपको कभी भी कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी किसी स्टेज पर। आई थिंक ललित, आपने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए, आई डोंट थिंक कि कोई भी पॉइंट आपने मिस किया होगा। आपने हेल्थ की बात कर ली, आपने स्लीप की बात कर ली, आपने पॉजिटिविटी की बात कर ली, आपने विजन एंड गोल्स की बात कर ली। सो आई थिंक कि जब भी हम चीजों को एक होलिस्टिक 360 डिग्री अप्रोच से देखते हैं, तो क्या होता है कि हमें बहुत ही क्लैरिटी आ जाती है। फॉर इंस्टेंस कि अगर स्टूडेंट्स प्रैक्टिस करते हैं एंड रैंडमली सिर्फ क्वेश्चंस लगाते जा रहे हैं, वो आइडेंटिफाई नहीं कर रहे कि कौन से एरिया में प्रॉब्लम हो रही है, जबकि हमें एक्चुअली क्या करना चाहिए कि हमने अगर कुछ मॉक टेस्ट लगा लिए हैं, टॉपिक पढ़ लिया है, तो हमें ये आइडेंटिफाई हो जाना चाहिए कि इस पर्टिकुलर टॉपिक में मुझे प्रॉब्लम आ रही है, या फिर मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा हूँ, या फिर मैं डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ। सो उन सारी चीजों को विजुअलाइज करके मिनिमाइज करने की जरूरत है, ताकि हम अपनी एफिशिएंसी पे भी ध्यान दे सकें और ज्यादा से ज्यादा गोल्स को अचीव कर पाए। सो आई थिंक इट वॉज लवली हैविंग यू ललित, इट वॉज अ वंडरफुल एक्सपीरियंस, एंड आई होप कि जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं, जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं, उनको बहुत कुछ आपसे सीखने मिला होगा फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ आर होल चैनल ऑफ अनु जिंदल। आई वुड लाइक टू थैंक यू वंस अगेन फॉर फाइंडिंग योर टाइम फ्रॉम योर बिजी शेड्यूल एंड टेकिंग दिस इंटरव्यू ऑन आर चैनल। सो थैंक यू सो मच मिस्टर ललित वंस अगेन, इट वॉज अ प्लेजर हैविंग यू। Thank you so much. Okay. Thank you, Lalit. And yes, sir. And all the best to all the viewers or all the students who are preparing for UGC NET. बस अपनी प्लानिंग करो और इजिली आप कर लोगे। बस ये ध्यान रखना है, अपने ऊपर फेथ रखना है कि मैं कर सकता हूँ। वो चीजें नहीं लानी कि मैं नहीं कर पाऊंगा। अगर और लोग कर सकते हैं तो आप भी अच्छे से करोगे तो आप भी कर लोगे। ये लास्ट एक चीज है जो मैं कहूंगा जो भी स्टूडेंट्स कर रहे हैं। यस, कॉन्फिडेंस रखना अपने ऊपर बहुत जरूरी है, बिकॉज जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं होता है, तब तक आप चीजों के आगे प्रोग्रेस नहीं कर पाते। सो अपने ऊपर कॉन्फिडेंस और फेथ रखना बहुत जरूरी है। एब्सोल्युटली ट्रू ललित, थैंक यू सो मच ललित।